नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल श्रीनंद क्लासेज में। दोस्तों देखिए, आरआरबी एनटीपीसी ई कॉल लेटर आउट री टाइपिंग टेस्ट। दोस्तों जो आरआरबी एनटीपीसी का 12 अगस्त को टाइपिंग टेस्ट हुआ था, तो दोस्तों वो टाइपिंग टेस्ट फर्स्ट शिफ्ट वालों का कैंसिल हो गया था। तो आज उनके ई कॉल लेटर आरआरबी ने जारी कर दिए हैं। दोस्तों तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप अपना ई कॉल लेटर डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और लाइक कर दीजिए ताकि आपको पल पल की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों देखिए, आइए शुरू करते हैं। साहब ने आरआरबी भोपाल की वेबसाइट ओपन करने जा रहा हूँ। उस पर क्लिक करते हैं तो देखिए सबसे पहले ये जो नोटिफिकेशन दिया है, देखिए CN1/2019 23/8/2022 को क्लिक हेयर फॉर, देखिए मैं हाईलाइट कर देता हूँ उसको। ये देखिए ये वाला जो नोटिफिकेशन आपको दिया है, ये देखिए क्या कह रहा है, क्लिक हेयर फॉर ई कॉल लेटर फॉर टाइपिंग स्किल टेस्ट री एग्ज़ाम शेड्यूल 27 अगस्त 2022। दोस्तों जो आरआरबी एनटीपीसी की 12 तारीख को टाइपिंग टेस्ट हुए थे, उसमें फर्स्ट शिफ्ट में जिन लोगों का कैंसिल हो गया था, उसके जो री टाइपिंग टेस्ट रेलवे ने शेड्यूल किया था वो 27 अगस्त को किया था। तो दोस्तों उसके ई कॉल लेटर आ चुके हैं। देखिए हम जब इस पर क्लिक करेंगे तो ये कह रहा है, कैंडिडेट अटेंडेड CBST ऑन 12 अगस्त 2022 शिफ्ट 1 कैन व्यू एंड डाउनलोड दियर ई कॉल लेटर फॉर द री एग्ज़ाम शेड्यूल ऑन डेट दिए 27 अगस्त 2022। दोस्तों तो जिन दोस्तों का भी री एग्ज़ाम है, जिनका कैंसिल हो गया था फर्स्ट शिफ्ट में, जिनका री एग्ज़ाम होने वाला है, तो उनके एडमिट कार्ड आ गए। दोस्तों जल्दी जल्दी अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, डेट ऑफ बर्थ डाल के और यहाँ पे लॉगिन करके आप अपना ई कॉल लेटर डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों जल्दी जल्दी आप अपने ई कॉल लेटर डाउनलोड कीजिए और बिल्कुल टेंशन फ्री होकर एग्ज़ाम देने जाइए। बेस्ट ऑफ लक। थैंक यू।